अगर आपके पास भी है वीवो का फ़ोन और उसमें आपका साउंड वर्क नहीं कर रहा है, आपको साउंड प्रॉब्लम आ रही है आपके वीवो फ़ोन में, तो मैं आपको बताऊंगा वीवो फ़ोन में साउंड प्रॉब्लम कैसे ठीक करें। साउंड प्रॉब्लम आपको आ रही है तो इसके लिए हम क्या कर सकते हैं, आइए जानते हैं। देखिए, इसको ठीक करने के 4-5 तरीके हैं। सबसे पहला, अपना फ़ोन आप यहाँ पे सिंपल बंद करके चालू करें, यानी रीस्टार्ट कर दीजिए। इससे मोस्टली टाइम दिक्कत ठीक हो जाती है। अगर इससे भी काम नहीं बनता है तो अपना जो वॉल्यूम बटन है उसे दबाइए। यहाँ पे आपको इस पर टच करना है, यहाँ पे 3 डॉट होंगे या आपको इस पर टच करना है और इन सबको फुल कर देना है। और अगर आपका फ़ोन साइलेंट पे है तो ये फुल नहीं होएगा, ध्यान रखिएगा। तो सबसे पहले अपना फ़ोन साइलेंट से हटा लीजिए। साइलेंट से हटाने के लिए आपको यहाँ पे ऑप्शन मिल जाएंगे, तो यहाँ पे आप देख लीजिए आपका फ़ोन साइलेंट पे नहीं होना चाहिए। तो मेरा फ़ोन साइलेंट पे नहीं है। इसके अलावा अगर आपके फ़ोन में DND मोड लगा हुआ है तो यहाँ पे आप नोटिफिकेशन बार को नीचे करोगे तो आपको DND मोड मिल जाएगा। देख लीजिए यहाँ पे कहीं भी होगा, ये आप देख सकते हैं। अगर आपका ये चालू है तो भी इसमें साउंड नहीं आएगा। अगर आपको दिक्कत आ रही है तो DND मोड चेक करिएगा। इसके अलावा आपको सेटिंग में जाना है। सेटिंग में जाने के बाद आपको यहाँ पे मिलेगा डायरेक्ट साउंड या साउंड एंड वाइब्रेशन, इस पर टच करें। नीचे आइए, आपको मिलेगा यहाँ पे ये सारे ऑप्शन पहले चालू कर लीजिएगा, सारे चालू होने चाहिए। आपको मिलेगा यूज़ वॉल्यूम मीडिया बटन, आपका ये मीडिया पे सेट होना चाहिए, आपका ये रिंगटोन पे सेट नहीं होना चाहिए। अगर क्या होगा, आप इसे मीडिया वॉल्यूम से कम ज़्यादा करोगे तो रिंगटोन का साउंड कम होएगा, ना कि किसी वीडियो का। तो इसे मीडिया पे सेट करिएगा। नोटिफिकेशन यहाँ पे आपको मिलेगा, नीचे आइए आपको मिलेगा यहाँ पे फ़ोन रिंगटोन। आप यहाँ पे लाउड रिंगटोन सेट करिए, ध्यान रखिएगा। यहाँ पे नीचे आइए, आपका यहाँ पे जो कुछ ऑप्शन है ऐसे सेट होने चाहिए, आप देख लीजिए और आपकी दिक्कत ठीक हो जाएगी। इसके अलावा अपने फ़ोन को भी अपडेट कर लीजिएगा। आप अबाउट फ़ोन में जाके चेक करें, अगर उसमें कोई अपडेट आया है तो चेक करें, उसे अपडेट करें। अगर आपका फ़ोन तब भी ठीक नहीं होता है तो आप चेक करें कहीं ऊपर उसमें ईयरफोन का आइकन तो नहीं दिखा रहा है। अगर उसमें ईयरफोन का आइकन आ रहा है यानी हेडफोन आइकन आ रहा है तो उससे आपको रिमूव करना होगा। उसको रिमूव कैसे किया जाता है, ये बहुत बड़ी ट्रिक है। इसके लिए आप बड़ी वीडियो देख सकते हो किसी और की। यहाँ पे आप YouTube पे सर्च करें ईयरफोन मोड कैसे हटाएं, ईयरफोन आइकन कैसे हटाएं, आप समझ जाओगे। वीडियो पसंद आई है लाइक करें और कौन से स्टेप से आपकी दिक्कत ठीक हुई है मुझको कमेंट करके ज़रूर बताइएगा।